सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे रेडमी फ़ोन में ब्लूटूथ एयरबड्स आप लोगों ने कनेक्ट किया है, फिर भी आपको अगर नो साउंड की प्रॉब्लम आती है तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लेना है। सो जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है आपके रेडमी के फ़ोन में, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग क्या करिए, आप लोग अपने रेडमी डिवाइस को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके देखिए, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। ठीक है। सेकंड, जो भी आपने डिवाइस को पेयर किया होगा, सिंपल आप उसको अनपेयर करके फिर से पेयर करें, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। या फिर अगर ये दोनों तरीके काम ना करे तो थर्ड, आपको अपने डिवाइस का अबाउट फ़ोन में जाना है, और अगर अपडेट अवेलेबल होगा तो सिंपल आपको अपडेट करना है। देन लास्ट सॉल्यूशन है, आपको सेटिंग्स में ही सर्च करना होगा रीसेट। फर्स्ट ऑप्शन आपको मिलेगा रीसेट वाईफाई मोबाइल नेटवर्क एंड ब्लूटूथ का, इस पर क्लिक करें और सिंपल आप अपने रेडमी डिवाइस में ब्लूटूथ सेटिंग्स को रीसेट करें। इसमें जो भी गलत एक्टिविटी हुई होगी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी प्रॉब्लम भी 100% सॉर्ट आउट हो जाएगी। ओके, सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।